प्रेमचंद की कहानी, प्रेमची होली गंगी का सत्रवह साल था, पर वह तीन साल से विद्वा थी और जानती थी कि मैं विद्वा हूँ, मेरे लिए संसार के सुखों के द्वार बंध है फिर वह क्यों रोए या कलपे, मेले से सभी तो मिठाई के दोने और फूलों के हाल लेकर नहीं लोटते कितनों ही का तो मेलों की सजी दुकाने और उन पर खड़े नर नारी देखकर ही मनुरंजन हो जाता है गंगी खाती पीती थी, हंस्ती बोलती थी, किसी ने उसे मूँ लटकाए, अपने भागे को रोते नहीं देखा घड़ी रात को उठकर, गोबर निकालकर, गाए बैलों को सानी देना, फिर उपले पाथना, उसका नित्य का नियम था तब भागे अपने भागे को गाये दुहानी के लिए जगाती थी, फिर कुएं से पानी लाती, चौके का धंदा शुरू हो जाता गाउं की भावजें उससे हंसी करती, पर एक विशेश परकार की हंसी छोड़कर सहेलियां ससुराल से आकर उससे सारी कथा कहती, पर एक विशेश प्रसंग बचा कर सभी उसके वैधव्य का आदर करते थे जिस छोटे से अपराद के लिए उसकी भावज पर घुड़कियां पढ़ती, उसकी माँ को गालियां मिलती उसके भावज पर मार पढ़ती, वह उसके लिए शम में था जिसे इश्वर ने मारा है, उसे कोई और क्या मारे जो बातें उसके लिए वर्जित थी, उनकी और उसका मन ही न जाता था उसके लिए उनका स्तित्वी ही न था जवानी के सुमड़े हुए सागर में मतवाली लहरे न थी, दरावनी गरज न थी, अचल शांती का सामराज्य था होली आई, सबने गुलाबी साड़ियां पहनी, गंगी की साड़ी न रंगी गई मा ने पूछा, बेटी, तेरी साड़ी भी रंग दूँ? गंगी ने कहा, नहीं अम्मा, यों ही रहने दो भावज ने फाग गाया, वह पकवान बनाती रही, उसे इसी में आनंद था तीसरे पहर दूसरे गाउं के लोग हुली खेलने आए यह लोग भी हुली लोटाने जाएंगे, गाउं में यही परस पर विहवार है मैंको महतो ने भंग बनवा रखी थी, चरस, गांजा, माजूम सब कुछ लाए थे गंगी नहीं भंग पीसी थी, मीठी अलग बनाए थी, नमकी नालग उसका भाई पिलाता था, वह हाथ दुलाती थी जवान सिर नीचा की एपी कर चले जाते बूढ़े गंगी से पूछ लेते, अच्छे तरह हो न बेटी, या चुहल करते क्यों री गंगिया, भावज तुझे खाना नहीं देती क्या, जो इतनी दुबली हो गई है गंगिया हसकर रह जाती, देहे क्या उसके बसकी थी, नजाने क्यों वह मोटी हुई थी भंग पीने के बाद, लोग फाग गाने लगे, गंगिया अपनी चोकट पर खड़ी सुन रही थी एक जवान ठाकुर गा रहा था, कितना अच्छा स्वर था, कैसा मीठा गंगिया को बड़ा अनन्दा आ रहा था, मा ने कई बार पुकारा, सुन जा, वह न गई एक बार गई, तो भी जल्दी से लोटाई, उसका ध्यान उसी गाने पर था, नजानिक क्या बात उसे खींचे लेती थी, बांधे लेती थी जवान ठाकुर भी बार बार गंगिया की ओर देखता, और मस्त हो हो कर गाता उसके साथ वालों को आश्चर रहो रहा था, ठाकुर कोई है सिद्धी कहा मिल गई वह लोग विदा हुए तो गंगिया चोक्टे पर खड़ी थी, जवान ठाकुर ने भी उसकी ओर देखा, और चला गया गंगिया ने अपने बाप से पूछा, कौन गाता था दादा? कि यहां तो पहले पहला आया है, मैं को, हाँ और तो कभी नहीं देखा, मिजाज बिलकुल बाप का सा है, और वैसे ही मीठी बोली है, गमंड तो चू नहीं गया, बुद्धु के बखार में अनाज रखनी को जगह न थी, पर चमार को भी देखते तो पहले हाथ उठाते, व कई महीने गुजर गए, एक दिन गंगी गोबर पात रही थी, सहसा उसने देखा, वही ठाकुर सिल जुकाए द्वार पर से चला जा रहा है, वह गोबर छोड़कर उठ खड़ी हुई, घर में कोई मर्ध न था, सब बाहर चले गए थे, यह कहना चाती थी, ठाकुर, बैठो पानी पीते जाओ, पर उसके मुँसे बात ना निकली, उसकी चाती कितने जोर से दड़क रही थी, उसे एक विचेतर घवरहाट होने लगी, क्या करे, कैसे उसे रोक ले, गरीब सिंग ने एक बार उसकी और ताका और फिर आँखे नीची कर ली, उस द्रस्टी में क्या बा गंगी बाहर गई तो ठाकुल चला गया था, वहाँ फिर गोबर पातने लगी, पर उपले तूट तूट जाते थे, आप ही आप हाथ बंद हो जाते, मगर फिर चौक कर पातनी लगती, जैसे कहीं दूर से उसके कानों में आवाज आ रही हो, वही द्रस्टी आँखों के साम सामने थी, उसमें क्या जादू था, क्या मोहीनी थी, उसने अपनी मूख भाषा में कुछ कहा, गंगी ने भी कुछ सुना, क्या कहा, यह वह नहीं जानती पर वह द्रस्टी उसकी आँखों में बसी होई थी, रात को लेटी तब भी वही द्रस्टी सामने थी, स्वपन में भी वही द्रस्टी दिखाई दी। फिर कई महीने गुजर गए। एक दिन संधिया समय मैकु द्वार पर बैठे सन कात रहे थे और गंगी बैलों को सानी चला रही थी। कि सहसा चिला उठी। दादा, दादा, ठाकुर। मैकु ने सिर उठाया तो द्वार पर गरीब सिंग चला आ रहा था, राम राम हुआ। मैकु ने पूछा कहा गरीब सिंग, पानी तुपीते जाओ। गरीब आकर एक माची पर बैठ गया, उसका चहरा उत्रा हुआ था, कुछ वह बीमार सा जान प आज की चिंता में पड़ गए। गरीब तुम्हारे जीते मुझे क्या चिंता है दादा। मैकु बाकी दे दीना। गरीब हां दादा, सब बेबाग कर दिया। मैकु ने गंगी से कहा, बेटी जा, कुछ ठाकुर को पानी पीने को ला, भाया हो तो कह देना चिलम दे गरीब ने कहा, चिलम रहने दो दादा, मैं नहीं पीता। मैकु आपकी घर ही तमाकु बनी है, सवाद तो देखो, पीते तो हो। गरीब इतना बेदब न बनाओ दादा, काका के सामने चिलम नहीं चुई, मैं तुमको उन्हीं की जगा देता हूँ। यह कहते कहते उसकी आ भावना गरीब सिंग की बातों की और खेची हुई थी, उसमें और कुछ सोचने की और कुछ करने की शक्ती न थी, ओ, कितनी नम्रता है, कितनी सजनता, कितना आदब। मैकु ने फिर कहा, सुना नहीं बेटी, जाकर कुछ पानी पीने को लाओ। गंगी चौंक पड़ी, द गंगी, वहा है ठाकर गरीब सिंग, दूद तो नहीं है मा, रस में मिला देती, मा, है क्यों नहीं, हांडी में देख, गंगी ने सारी मलाई उतार कर रस में मिला दी, और लोटा गिलास लिए बाहर निकली, ठाकर ने उसकी और देखा, गंगी ने सिर जुका लिया, यह संको गंगी को रात भर नीद नहीं आई, उन्हें कौन से चिंता है, दादा से कुछ कहा भी तो नहीं, क्यों इतने सा कुछ आते हैं, चहरा कैसा पीला पड़ गया है, सवेरे गंगी ने मा से कहा, गरीब सिंग अब की बहुत दुबले हो गए हैं, मा, अब वहा बेफिक्री कहा ह है बेटी, बाप के जमाने में खाते थे और खेलते थे, अब तो ग्रिस्ती का जंजाल सिर पर है, गंगी को इस जवाब से संतोश न हुआ, बाहर जाकर मैकु से बोली, दादा, तुमने घरीब सिंग को समझा नहीं दिया, क्यों इतनी चिंता करते हो, मैकु ने आँखे फा कोई उनका ध्यान नहीं, कोई उसका मित्र नहीं, उन्हें कौन समझाए, अब की वहाँ आएंगे तो मैं खुद उन्हें समझाओंगी, गंगी रोज सोचती, वहाते होंगे, पर ठाकुर ना आए, फिर होली आई, फिर गाउं में भाग होने लगा, रमनियों ने फिर गुल कारी लोग आने लगे, मगर कोठार से कोई नहीं आया, शाम हो गई, किसी का पता नहीं, गंगी बेकरार थी, कभी भीतर जाती, कभी बाहर आती, भाई से पूछती, क्या कोठार वाले नहीं आये, भाई कहता, नहीं, दादा से पूछती, भंग तो नहीं बची, कोठार वाल तो दिखाई देते, रात हो गई पर गंगी को अभी तक आशा लगी हुई थी, वह मंदिर के ऊपर चड़ गई और कोठार की ओर निगाह दोड़ाई, कोई ना आता था, सहसा उसे उसी सिवाने की ओर आग देखती हुई दिखाई दी, देखते देखते ज्वाला प्रचंड हो उसने घर आकर मैकू से कहा, दादा, कोठार में तो आज होली जली है, मैकू, दुद पगली, होली सब जगा कल जल गई, गंगी, तुम मानते नहीं हो, मैं मंदिर पर से देखाई हूँ, होली जल रही है, ना पतियाते हो तो चलो, मैं दिखादू, मैकू, अच्छा चल मैकू ने गंगी के साथ मंदिर की छट पर आकर देखा, एक मिनट तक देखते रहे, फिर बिना कुछ बोले, नीचे उतर आए, गंगी ने कहा, है होली की नहीं, तुम ना मानते थे, मैकू, होली नहीं है पगली, चिता है, कोई मर गया है, तभी आज कोठार वाले नहीं मैकू नीचे चले गए, पर गंगी वहीं इस्तंबित खड़ी रही, कुछ खबर न रही, मैं कौन हूँ, कहा हूँ, मालुम हुआ जैसे गरीब सिंगु सुदूर चिता से निकल कर उसकी ओर देख रहा है, वही द्रस्टी थी, वही चहरा, क्या उसे वह भूल सकती थी, उस दिवस्से फिर कभी होली देखने नहीं गई, होली हर साल आती थी, हर साल उसी तरह भंग बनती थी, हर साल उसी तरह भाग होता था, हर साल अभीर गुलाल उड़ती थी, पर गंगी के लिए होली सदा के लिए चली गई